Hello, this is Gaurav. I bring this video to you with content on basic English learning. This video is for English beginners. Sounds of English words. अंग्रेजी वर्णों का उच्चारण. अंग्रेजी वर्ड, English letter. आवाज और शब्द, sound and word. A, आ, जार, A, से, A, वैन. अभी आप यहाँ पे देख सकते हो कि ए लेटर से जो भी हमारे उच्चारण हैं वो सब हमने लिख रखा है. ए के 3 तरह से उच्चारण होते हैं, आ, ए. और इन तीनों के एक एक वर्ड हमने लिखा है जिससे आप रिलेट कर सकते हो. बी, बा, बोट. सी, का, कैमल. सा, सेंट. डी, डा, डिग. ई, ट्री. ए, वीमेन. एफ, फा, फैन. जी, गा, गुड. जा, जिम. एच, हा, हट. आई, इंडिया. आई, माइंड. जे, जा, जेल. के, का, केरल. एल, ला, लेमन. एम, माँ, मैन. एन, ना, नेम. ओ, आर, ओ, ओपन. पी, पा, पोस्ट. क्यू, का, क्विक. आर, रा, रैट. एस, सा, सैंड. टी, टा, टीचर. यू, आ, पुशअप. ऊ, मैरून. वी, वा, वैन. डब्ल्यू, वा, वॉक. एक्स, एक्सरे. वाई, या, यंग. आई, cry. Z, za, zebra. Now if you like our work, let us know by leaving a comment. अगर आप इस काम को पसंद किए तो मुझे बताइए लिख के. Thank you.